ओके सो गाइस अगेन वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। और अभी अभी मैंने एक वीडियो अपलोड कर दिया है, और ये वीडियो मैंने अभी अभी अपलोड कर दिया। अगर आप नहीं देखा है तो आप जाके देख लीजिए। आपने वो देखा नहीं तो प्लीज जाके देखिए। और अब उसके बाद सीधा मैं वीडियो शूट करने वाला हूँ। तो इस वीडियो में हम करेंगे अनबॉक्सिंग, जो कि मैंने अभी जूसर बोला है, और इस साल की पहली अनबॉक्सिंग का वीडियो रहेगा ये। तो गाइस मैंने मंगाया है 3 का कॉम्बो मंगाया है मैंने। ये फ्रूट्स रखने के लिए ये आता है, ये बाउल आता है फ्रूट्स धोने के लिए, और ये मशीन आती है फ्रूट जूसर, फ्रूट का जूस बनाने के लिए। सबसे पहले इसे देख लेंगे हम, इसके अंदर क्या क्या मिलता है। ओके सो गाइस, ये जो हमने पपाया लिया है उसका अब हम जूस निकालेंगे। और ये जानबूझ के थोड़ी सी लिए क्योंकि डेमो के लिए कैसे लगते हैं और कैसे नहीं। तो और इसे हमने धो लिया है अच्छी तरह से, और ये रहा। इसको हमें निकालना है, इसके अंदर इसे डालना है। देन इसको हल्का हल्का प्रेस। चलो ट्राई कर दे। अच्छा यार। सो गाइस आज के वीडियो के लिए बस इतना है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो गाइस लाइक कीजिए, और अगर आपने चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो गाइस सब्सक्राइब कर दीजिए। बाय।